डे 2 ऑफ विंटर सूप सीरीज। आज बना रही हूँ शारविन बेबी के लिए इम्यूनिटी बूस्टर सूप जो सर्दी खांसी से बेबी को प्रोटेक्ट करे। रेसिपी सिंपल है, बस कैरेट, टोमेटो एंड थोड़े गार्लिक को स्टीमर में डाल दिया और सॉफ्ट होने तक स्टीम किया। फिर ग्राइंडर में स्मूथ पेस्ट बनाया और पैन में थोड़ा बटर ग्राइंडर का मिक्स ऐड करके 2 मिनट सिमर किया एंड में 1 पिंच ब्लैक पेपर ऐड किया। फिर बोल में ऐड करके बेबी को वार्म सर्व किया। कैरेट बेबी की आईसाइट स्ट्रॉन्ग करता है, टोमेटो इम्यूनिटी बूस्ट करता है, गार्लिक एंड पेपर सर्दी खांसी से नेचुरल प्रोटेक्शन देता है, बटर से हेल्दी फैट्स मिलते हैं। सो रेसिपी सेव करो एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना।